अब दमे के मुतल एक बात सुन लें ये है तो एक चुटकला, लेकिन बहुत ही मुफीद देखा गया है मुझे एक दफा किसी ने बताया था कि जो चुटकले बताते हैं मैं अपने मरीजों पर इस्तेमाल करके जरूर देखता हूं क्योंकि जो सुनी सुनाई औरतों की बातें होती हैं इनमें बाद दफा बड़ी हिकमत की बात होती है उनको यह तो नहीं पता लगता कि क्यों फायदा दिया है किसी चीज ने मगर बाद चीजों में फायदे हैं और मुश्किल से भी यह पड़ती है कि किसी औरत को एक चुटकुला मिल जाए तो वो समझती है कि अब इस बीमारी पर हमेशा के लिए अबूर हासिल हो गया है और हर एक को जरूर फायदा देगी हालांकि वो बाद मौसमों में फायदा देती है बाज मरीजों को देती है लेकिन उसका एक कम से कम फायदा यह है कि चूंकि उसको यकीन है इसलिए वो आगे बयान बहुत करती है और किसी ऐसे मरीज तक भी वो बात पहुंच जाती है जिसको फायदा हो इसलिए जब भी मैं कोई चुटकुले सुनता हूं तो दूसरे इलाज के अलावा इनको भी इस्तेमाल करके देखता हूँ एक चुटकुला जो मुझे वाक़ता बहुत मुफीद नज़र आया है वो दमे का है और दमे की गहरी बीमारी में उसका असर मालूम होता है कि वो कोई बहुत ही गहरा असर रखने वाले उसके अंदर एजा हैं जो हमें मालूम नहीं मगर असर जरूर दिखाते हैं और वो आम चीज़ है मुर्गे के चिकन के पंजे जिस तरह आप करोड़ों के यखनी बनाती हैं या बनाते हैं बनाती हैं और मर्दों बेचारों ने कभी मर्दों को ने तो कभी बेचारी औरतों को हाथ नहीं बिटाया होगा इसमें उसको हल्का सा जलाकर ताकि उसका गंद पहले तो धोना है अच्छी तरह फिर हल्का सा जला लें जिस तरह करोड़ों को जलाया जाता है ताकि बाल जल जाएं इस सूरत में उसकी गंदगी मैल वैल सब जल जाएगी उसका सूप बना के स्टॉक अपने पास रख लें और रोज़ाना एक प्याली उसमें थोड़ी सी नमक नम मिर्च काली मिर्च वगैरह डाल के मजा उसका ठीक करने के लिए सुबह एक प्याली शाम को मरीज को दें और मुस्तकिल देते चले जाए और उसी तरह उसका मैदा जिसको हम क्या कहते हैं उसको पोटा अंग्रेजी में क्या कहते हैं उसका कुछ और सा नाम है तो स्टमक नहीं कहते उसका नाम कुछ और है डी से शुरू होता है कुछ क्योंकि तो किसी को अंग्रेजी बच्चा है या जिसको तो पता हो मेदे को जो मुर्गी का पोटा है उसको अंग्रेजी में क्या कहते हैं क्या हाँ गिजेड नहीं गिजर और चीज है जीबलेट। जीज़्ट। जीबलेट। जीज़्ट। जी से कुछ शुरू क्यों क्या बता रहे हैं आप खड़ी होके बताए गो न गिज गिज़ेड़। हाँ गिजेट है ये है मुझे ये याद था कि जी से शुरू होता है गिजेड है ठीक है गिजेड ही है मेद पोटा जिसको कहते हैं गिजेड में उमन यूं चीरा देकर उसको खोल के तो एक तरफ से उसकी पत्ती सी झिली पकड़ते हैं और यूं साफ से उतार लेते हैं पूरी की पूरी और झिली फेंक देते हैं और गिजेट को पका लेते हैं जो होम्योपैथिक इलाज है उसमें उलट करना है गीजर बेशक फेंक दें झिल्ली ना फेंकें क्योंकि सारी शिफा झिल्ली में है उस झिल्ली को अच्छी तरह धोकर खुश कर लें उसके अगर आप चार पाउडर बना रहे यानी चार हिस्सों में काट कर मिर्चा बना लें या जो भी बन जाए खुश होकर पीस लिया जाए अच्छी तरह उसके चार हिस्से कर लें तो एक हिस्सा रोजाना देते चले जाएं और कभी कभी नागा कर लिया फिर शुरू कर दिया ये तजर्बा मैंने जब मैं शुरू में इंग्लिस्तान में आया था तो एक ऐसे बच्चे पर किया जिसकी सात आठ साल की उम्र थी और शदीद दमे का मरीज दायमी मरीज उसके माँ बाप लेके आए कि बहुत ही बुरा हाल है गरीब का तो मैंने उनसे कहा कि ये नुस्खा मुझे मालूम हुआ है आप ये इस्तेमाल करें होम्योपैथिक भी दी लेकिन उन होम्योपैथिक दवाओं से किसी को मुस्तकिल शफा कभी नहीं मैंने होती देखी थी मगर इससे उसको मुस्तकिल शफा हुई या वो बड़ा बच्चा बन चुका है और उसके मां एक दोबारा लेके आई उसने कहा कई साल हो गए आपने दी थी फिर दोबारा हमला नहीं हुआ इसी तरह रिसेंटली अभी चंद दिन पहले की बात है एक खातून मुलाकात के लिए आई अपने बच्ची को साथ लेकर ये बाहर के मुल्क से थी जर्मनी से आई थी हाँ जर्मनी से मिसिस कौसर जो वहां की सदर लजना थी उनकी बच्ची को मैं जब पिछली दफा तो मुलाकात में देखा तो बहुत ही जर्द रू और कमजोर और निढाल थी तो मैंने उनसे पूछा कि आप इसको खाना नहीं खिलाती ये क्या बात है आप लोग ठीक ठाक हैं ये बेचारी थी उन्होंने कहा इसको तो दमा नहीं छोड़ रहा और मुस्तकिल जान को चिमटा हुआ है जरा सा बहाना मिल जाए ठंड लगे हवा लगे कुछ हो इसको जरूर दम्हा हो जाता है तो उनको मैंने कहा यह नुस्खा इस्तेमाल करके देखें इस दफा आई मैं तो भूल गया था कि उसको मैंने आज मैंने कहा बच्ची की सेहत तो माशा खूब अच्छी है उन्होंने कहा वही नुस्खा दे रही हूं और उस दिन से आज तक दमा नहीं हुआ तो इसलिए दो मामला में तो कती यकीनी गवाही मौजूद है और हैरत अंगेज फायदा हुआ है और भी मरीजों में बाजों में बाज इतला देते हैं बाज नहीं देते ठीक हो जाए तो फिर भूल जाते हैं इसलिए आप सबको मैं ये बता रहा हूं नुस्खा इसको अगर इस्तेमाल करवाएं तो नोट करें और मुझे लिखें कि कहाँ कहाँ यह फायदा मंद साबित हुआ है कितने मरीजों में नहीं हुआ क्योंकि जरूरी नहीं कि हर एक मरीज में फायदा दे लेकिन जब आप रिकॉर्ड रखेंगी या रिकॉर्ड रखेंगे तो हमें फायदा हो जाएगा एक और चीज का भी इल्म हो सकता है कि किस किस्म के नजलों में या दमों में ये मुफीद है अगर किसी जगह फायदा नहीं दिया किसी जगह दिया है तो लाजमन मरीजों के मिजाज में कोई फर्क होगा या दमे की कैफियात में कोई फर्क होगा उनकी इलामतें मुख्तलि होंगी बस इस पहलू से आपको मैं मशवरा देता हूँ कि जो आप भी लोग दुनिया में सुन रहे हैं वो मरीजों के मुतलिक रिकॉर्ड रखा करें तजुर्बों में और जहां फायदे हों वहां गौर किया करें कि ये किस किस्म का मरीज था उसका मिजाज कैसा था